हेलो दोस्तों, इस टाइम बहुत ही कड़ाके की सर्दी पड़ रही है और कोहरा कट रहा है। तो हमारी माँ और बहन अपनी रसोई में क्या करती हैं कि इंडक्शन चूल्हे के बजाय इलेक्ट्रिक हीटर का प्रयोग करती हैं, जो कि लाइट कम ज़्यादा आने पर देखो इस तरह से इसका एलिमेंट कट जाता है। इसका एलिमेंट कट गया है तो उनके मन में एक डाउट रहता है कि अब ये काम करेगा कि या नहीं। तो मैं उन्हें बता दूं, ये काम तो बराबर करता है, प्रॉपर वर्क करता है, लेकिन ये इधर की साइड आग ज्यादा देगा, इधर की साइड कम देगा। मैं अब इसको आपको लाइव प्रूव करके दिखाता हूँ। तो ये देखा आपने, ये प्रॉपर वर्क कर रहा है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।